जम्मू कश्मीर में भी दूसरा बहन बेटी ने देख रहा जिस जीव। अस्सलामु अलैकुम मुसलमानों। कश्मीर में घूमने के लिए बाहर से आए हुए कुछ टूरिस्ट जब कश्मीर पहुंचते हैं तो वो कश्मीरी लड़कियों को देखने के बाद उल्टे सीधे कमेंट पास करते हैं, यानी कि उन्हें गंदी नजरों से देखते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि उनकी वीडियो बना करके सोशल मीडिया पर अपलोड भी कर देते हैं। हाल ही के किसी की इस तरह से वीडियो बना करके सोशल मीडिया पर अपलोड कर देना किसी की